दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि आप कैसे ARK आदिल जैसा साउंड इफेक्ट डाउनलोड करेंगे। पूरा एक एक प्रोसेस आपको बताऊंगा दोस्तों। वीडियो में आप बने रहिए, वीडियो को बिना स्किप करे देखिए ताकि आपको हर एक प्रोसेस समझ आए। इजी और आसानी तरीके से आप भी ARK आदिल जैसा साउंड इफेक्ट अपने वीडियो में लगा सके। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई देरी के मैं आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर ले चलता हूं और वहां बताता हूं कि आप कैसे बिना कॉपीराइट फ्री आप इजी और आसानी से डाउनलोड करेंगे। तो चलिए मैं आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर ले चलता हूं। फर्स्ट सॉन्ग है, यूट्यूब में सर्च करना है A राउंड टू हेल। दूसरा, यूट्यूब पर जाना है, यूट्यूब पर सर्च करना है ARK आदिल लास्ट वाला सॉन्ग। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।